माइक्रोवेव एब्लेशन एक लीवर का आधुनिक टेक्निक है जिसमें लीवर के कैंसर को ट्रीट किया जाता है। ये टेक्निक में सोनोग्राफी और सीटी स्कैन की मदद लेके लीवर के जो कैंसर सेल्स है उसको टारगेट किया जाता है सिर्फ एक सुई के द्वारा। ये सुई से टारगेट करने के बाद माइक्रोवेव एब्लेशन की टेक्निक की मदद से लीवर के जो कैंसर सेल्स है उसको जलाया जाता है और खत्म किया जाता है। ये प्रोसीजर उन कैंसर लीजन्स के लिए है जो 3 से 5 सेंटीमीटर के हो और ये प्रोसीजर का समय 30 मिनट से 1 घंटे तक का रहता है। पेशेंट्स को ये प्रोसीजर के बाद सिर्फ 1 दिन में डिस्चार्ज किया जा सकता है। ये प्रोसीजर उन पेशेंट्स के लिए बेनिफिशियल है जो लीवर ट्रांसप्लांट के कैंडिडेट नहीं है और सर्जरी नहीं कराना चाहते।